आज मैं नेक्स्ट 24 आवर्स तक बस हेल्दी फूड खाने वाला हूँ। देखते हैं क्या मेरी बॉडी बनती है। बॉडी क्यों बनेगी वैसे हेल्दी फूड से? तो सुबह सुबह उठ के मैंने सबसे पहले बनाई है ब्लैक कॉफी, जो सीरियसली बहुत ही ज्यादा कड़वी थी लेकिन हेल्दी भी, इसलिए मैंने इसे पूरा पी लिया। फिर ब्रेकफास्ट के लिए मैं बाहर से वेजिटेबल जूस ले आया और साथ में बहुत सारी सैलेड काट के तैयार है हमारा आज का ब्रेकफास्ट, जो टेस्ट में बहुत ही ज्यादा बेकार था। फिर मैंने एक एक करके सैलेड खाना स्टार्ट कराया, ये जूस पी के हमारा ब्रेकफास्ट हुआ डन। एंड अब लंच के टाइम मैंने लिया ये इडली सांभर, जो आज की सबसे पहली टेस्टी डिश है और ये हेल्दी भी है। एंड भाई ये खा के सीरियसली मजा आ गया। फिर शाम को मैं बाहर आ गया नारियल पानी पीने, और इसे पीने के बाद मैंने घर जाके एडिटिंग करते वक्त स्नैक्स में खाए बहुत सारे फ्रूट्स। एंड फाइनली रात को सोने से पहले दूध पी के मैंने आज के सारे टास्क पूरे करे।